Hello children, today we are going to study a poem Rain on the Roof from class 9th Beehive. Yes, and this poem actually explains or highlights the feelings of the poet while it is raining. He's lying there in the chamber, pressing the pillow, and he listens to the pattering sound. A lot of old memories begin to come to his mind. So let us see what sort of memories come to his mind. So the first stanza, when the humid shadows hover over all the starry sphere. The humid shadows refer to clouds here over all the starry spheres. Starry spheres means a sky full of stars. तो जब ओपन स्काई जो स्टार से भरा हो उसके ऊपर जब बादल छा जाते हैं, है ना, बादल घिर आते हैं, ह्यूमिड शैडोज होवर ओवर ऑल द स्टारी स्फीयर्स एंड द मेलैंकली डार्कनेस जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स. मेलैंकली डार्कनेस क्या करती है? जेंटली वीप्स, रेन ड्रॉप्स को लाती है, बारिश की बूंदों को लाती है. लेकिन उसको कैसे कंपेयर किया गया? इनको कंपेयर किया गया कि बारिश की बूंदें जो लाती हैं ऐसा लगता है मानो बारिश की बूंदें जो है वो क्या कर रही है? टीयर्स के रूप में गिर रही हैं, ठीक है, रो रही हैं, राइट. एंड मेलैंकली डार्कनेस, डार्कनेस को मेलैंकली कहा गया. वेल, मेलैंकली डार्कनेस कैन नॉट बी मेलैंकली. दिस हैज बीन यूज्ड देयर फॉर द पोएट्स हार्ट. जब बादल घिर आते हैं, अंधेरा छा जाता है तो उनका दिल जो है क्या होता है? ही बिगिंस टू फील सैड, वो उसको उदास करने लगता है, ठीक है. सो दिस हैज बीन ट्रांसफर्ड टू ह्यूमन बींग्स. ये ह्यूमन बींग्स के लिए यूज हुआ. दैट्स व्हाई दिस विल बी कॉल्ड ट्रांसफर्ड एपिथेट. यस, and this one, weeps is human quality, weeping is human quality, so this will be called personification, because when inanimate things are personified will be called personification, and when adjective used before a noun is transferred to something else और किसी दूसरे के लिए वो यूज हो, then that will be called transferred epithet. And humid shadows compared with clouds, direct comparison without as like so this will be called metaphor, and HH repeated, so this will be called alliteration. So this is the first one, 4 lines. What a bliss to press the pillow. अब देखो बारिश होने लगी, रेन ड्रॉप्स को टीयर्स से कंपेयर किया, लेकिन कितना अच्छा लगता है ना. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. कॉटेज चैम्बर बेड में पिलो को प्रेस करना बड़ा अच्छा लगता है, राइट. इट इज़ वेरी नाइस of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. सिर के ऊपर पैटरिंग साउंड को सुनना, चैम्बर बेड पर पड़े हुए, पिलो को दबाए हुए, बारिश की बूंदें जब गिरती हैं उसके पैटरिंग साउंड को सुनकर बड़ा अच्छा लगता है. हियर पैटर इज एक्चुअली रेफरेन. पैटर यहाँ भी यूज हो रहा है, पैटर यहाँ भी यूज हो रहा है. when the word is used to when the word is repeated to maintain the rhythm of the poem, that is called the refrain, and it can be onomatopoeia as well. Onomatopoeia is actually used कि उस शब्द से एक साउंड का पता चलता है और उस साउंड से उसकी मीनिंग निकलती है. जैसे पैटरिंग साउंड तो लगता है बारिश की बूंदें गिर रही है ना, पैटरिंग, बारिश की बूंदों के गिरने की आवाज़, तो दैट इज कॉल्ड onomatopoeia. It refers to sound, right? Maybe auditory imagery as well, and lie listening to the patter of the soft rain overhead. सिर के ऊपर जब बारिश की बूंदें गिरती हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, पिलो को दबाकर बेड में पड़े हुए. एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स. टिंकल मीन्स टिप टिप की बूंदें जब गिरती है. शिंगल्स मीन्स वुडन फ्रेम ऑन द रूफ. एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स हैज़ एन इको इन द हार्ट. हर एक टिप टिप की बूंदे से क्या होता है? ऐसा लगता है कि कुछ हो रहा है ना, इन द हार्ट, जैसे होता है ना, कुछ कुछ होता है, राइट. ही बिगिंस टू फील समथिंग. क्या फील समथिंग? एंड 1000 ड्रीमी फैंसीज. बहुत सारे इमेजिनरी, लाइक हिज माइंड इज प्री ऑक्युपाइड बाय द इमेजिनरी पिक्चर्स. लॉट ऑफ इंसिडेंसेस बिगिन टू कम हिज माइंड इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट. सोचने लगता, ख्यालों में वो खो जाता है. एंड 1000 रिकलेक्शंस वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ. कई सारे जब पिक्चर्स आते हैं दिमाग में तो वो सारे मिलकर जैसे एक बूंद मिलाकर एक लंबी लाइन बना लेती है. लाइक टिप टिप बूंदें गिरती है, लेकिन अब ऊंचाई से जब देखोगे तो लगे जैसे ना कि पूरा का पूरा जो थ्रेड है वो सब मिला हुआ है. इट्स अ लॉन्ग ड्रॉप. यस, तो एंड 1000 ड्रीमी फैंसीज इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट एंड 1000 रिकलेक्शंस. 1000 रिकलेक्शन, जैसे एक एक ड्रॉप करके एक लंबी लाइन बनती है बारिश की, राइट. एंड 1000 ऐसा दिखाई देता है, ठीक है. एंड 1000
recollections weave their air threads into woof. तो क्या करता है वो एक रियल पिक्चर बनाता है, कई सारे पिक्चर्स दिमाग में आते हैं, है ना, और कई सारे पिक्चर्स इमेजिनेशन वो एक इंसिडेंस का रूप लेते हैं, कुछ कुछ उनको और लाइव पिक्चर्स दिखाई देने लगता है कि हाँ मेरे साथ ऐसा हुआ था जब मैं छोटा था, व्हेन आई वाज अ चाइल्ड, राइट. सो whenever it used to rain I used to feel this, it used to happen with me. तो ये सारे दिमाग में ना पिक्चर्स चलने लगते हैं. And 1000 recollections weave their air threads into woof. वो एक पिक्चर बनाते हैं, ठीक है. वीव का मतलब होता है बुनना, बनाना, ठीक है, जो कि कौन करने का, इसको कौन करेगा, ह्यूमन बींग्स करेंगे, ठीक है. मेक अ इंसिडेंस, सो दिस इज एक्चुअली मेटाफर. As I listen to the patter, patter again used here, maybe onomatopoeia and maybe refrain of the rain upon the roof. जैसे ही पैटरिंग साउंड को रूफ पर वो सुनते हैं तो उनके दिमाग में कई तरह की मेमोरीज चलने लगती हैं, पुरानी ओल्ड मेमोरीज जो है आने लगती हैं, और वो छोटी छोटे मेमोरीज जो आती हैं वो एक लाइव पिक्चर्स का रूप लेती है. कई बार क्या होता है ना कि आप कई सारे ड्रीम्स को आप देखते हो, ठीक है, लेकिन वो ड्रीम्स का कुछ भी ये नहीं पता चलता है कि व्हाट वाज ड्रीम अबाउट, लेकिन उसके बाद ना एक पिक्चर क्लियर होता है कि यस दिस ड्रीम वाज अबाउट दिस, ठीक है. तो दैट वे ओनली लॉट ऑफ पिक्चर्स, his mind was preoccupied with lot of pictures, but then after सारे छोटे छोटे पिक्चर्स मिलाकर, इमेजिनरी इंसिडेंसेस मिलाकर एक लाइव इंसिडेंस बनाते हैं. अब वो क्या बनाते हैं, लेट्स सी दैट. In all the memories he gets one clear picture or clear memory of his mother. Now in memory comes my mother as she used in years ago to regard the darling dreamers. Now you see what is darling dreamers. Darling dreamers refer to the स्लीपिंग चिल्ड्रेन, जो बच्चे सो रहे हैं उनको रिफर करते हुए बोला गया. सो दिस इज इनडायरेक्ट कंपैरिजन, सो दिस विल बी मेटाफर. यस, तो इतने सारे इंसिडेंसेस दिमाग में चलने लगते हैं, राइट. इमेजिनरी पिक्चर्स बिगिन टू कम, और उन सारे इमेजिनरी पिक्चर्स में एक जो क्लियर पिक्चर आता है वो उनकी माँ का आता है. माँ को ही बिगिन्स टू मिस हिज मदर. नाउ इन ही बिकम्स नॉस्टैल्जिक. नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगो, जो कि अब तो है नहीं. शी यूज्ड मतलब जो किया करती थी, व्हाट शी यूज्ड टू डू, काफ़ी साल पहले, ईयर्स अगो, है ना. टू रिगार्ड क्या करती थी, टू रिगार्ड मीन्स टू ऑब्जर्व द डार्लिंग ड्रीमर्स, जो बच्चे सो रहे होते थे, मे बी हिज सिबलिंग्स, राइट, उनको ऑब्जर्व किया करती थी. जब बारिश हुआ करती, लाइक व्हेन इट यूज्ड टू रेन, दैट वेरी टाइम शी यूज्ड टू ऑब्जर्व द डार्लिंग ड्रीमर्स, मीन्स द चिल्ड्रेन along with the poet, she left them till the dawn. Until the dawn मतलब भोर तक, yes, dawn तक वो क्या करती, वो ऑब्जर्व क्या करती, देख रेख किया करती. She used to look after children till the dawn. क्योंकि क्या होता है, बच्चे ना तेज आवाज़ होती है, then they get scared. तो mother used to look after darling dreamers, I mean children, till the dawn. Oh, आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी. और उनको माँ कितनी याद आ रही है, ऐसा लग रहा है जैसे ना अभी भी उनको फील करते हैं कि उनका लुक जो है मेरे पर है, मतलब माँ मेरे पास ही है. एज आई लिस्ट मीन्स एज आई लिसन टू दिस रिफ्रेन. रिफ्रेन का मतलब रिपीटेड साउंड. क्या है रिपीटेड साउंड, पैटरिंग ऑफ द रेन. सो एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन विच इज प्लेड अपॉन द शिंगल, जो शिंगल्स पर, जो वुडन फ्रेम पर टिप टिप जो लगातार जो गिरे जा रही है, राइट. तो ये जो रिफ्रेन साउंड है, इसको सुनने से उनकी माँ की याद आती है. ऐसा लगता है कि वो अभी भी उनके साथ हैं, एंड शी इज जस्ट लुकिंग ऑन हिम बाय द पैटर ऑफ द रेन. ये पैटरिंग साउंड को सुन करके उनको माँ की याद आती है, ठीक है. दिस लाइन कैन बी रिफ्रेन. रिफ्रेन का मतलब होता है रिपीटेड line or the word to maintain the rhythm, and this line is repeated in the first and second stanza. You can find it, right. So that is all about the poem. I think it must be clear to you. So see you in the next video.